हाय एवरीवन, मेरा नाम है साहिल और स्वागत है आप लोगों का मेरे मिनी ब्लॉग में। तो जैसा कि आपको पता है कि बरसात का टाइम चल रहा है, तो बरसात में क्या होता है कि पक्षियों के पास खाने के लिए कुछ भी नहीं होता है। तो मैंने इनके लिए थोड़ी सी चोग डाली और आप लोग देख सकते हैं कि कितने प्यार से खा रहे हैं। तो आप लोग भी मेरी तरह इनके लिए कुछ ना कुछ अपने घर में डाल दिया करो, ताकि ये बेजुबान पक्षी बेचारे कुछ ना कुछ खा लें और अपना गुजारा कर सकें। तो ये था मेरा फर्स्ट मिनी ब्लॉग। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करें। बाय बाय।